हेलो फ्रेंड वेल्कम टू एज़ए वोकैब वेल्कम टो डा यूणिवास ऑफ वॉकुबरीज जाहां पर आपको मिलतीछ निवोकैब और हमंते हैं हुखोगे संब्सक्रारण काहिए चल्यकूष एक adjective reference जिसका मतलब होता है बहुत ध्यान से आप समझेगा आपकी आदत या आपकी thinking या आपका कुछ भी जो आपसे जुड़ा हुआ हो लंबे समय से चला आ रहा है मानलो आपकी habit है लेट उटने की मानलो वो लंबे समय से long time से चली आ रही है पुरानी पुरानी भी है और इस कह सकते हो आपकी बहुत गंदी आदत है उसे English में कहीं है ingrained जिसे आप bad habit कहते हो ठीक है वो bad thinking भी होती है negative thinking भी हो सकती है सब कुछ हो सकता है चलो देखते समझते the oil had become ingrained in his skin जो oil है वो क्या हो गया है ingrained हो गया है उसकी skin मतलब उसे बदलना कठिन है क्योंकि उसकी oily skin है second example है the idea of doing our duty is deeply ingrained in most people जो doing our duty है जो हमारी duty को करने का idea है वो deeply ingrained है मतलब बहुत सारे लोगों में deeply ingrained है मतलब वो इस तरीके से बसा हुआ है जो duty करने का idea है कि उसे बदलना कठिन है वो नहीं बदल सकता वो उसी हिसाप से duty करेंगे उसी हिसाप से job करेंगे एक बहुरी चड़ जाती है, एक ऐसा होता है कि इससे ये करना ही करना है, कि ये बिना नहीं मानेगा है, that is ingrained जिसे आप बदल नहीं सकते, उसका ingrained desire है to have a world tour one day कि वो एक दिन world tour करे, मिलते हैं नए वीडियो में, bye bye, take care and all the very best my friends.